अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, अगर आप एक टिकटॉक एप्लीकेशन को इस्तेमाल करते हैं तो आजकल आपको एक प्रॉब्लम इसमें पेश आता होगा। जब आप किसी दूसरे बंदे की एक वीडियो का साउंड यूज़ करना चाहते हैं और आप जो ही उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपको एक ऑप्शन आता है कि दिस साउंड इज़ नॉट लाइसेंस्ड फॉर कमर्शियल यूज़, यानी आप उसका जो साउंड है उसको अपनी वीडियो के साथ ऐड नहीं कर पाते। तो आज इसका हल निकालेंगे। सबसे पहले मैं आपको एक वीडियो बताऊंगा कि यही वीडियो है, इसका ये प्रॉब्लम है। बाद में सोल्यूशन के बाद फिर उस पे जाएंगे और देखेंगे कि क्या मैं यूज़ कर पाऊंगा या नहीं। चलते हैं टिकटॉक पे और यहाँ मैं अपनी प्रोफाइल पे जाऊंगा। मैं प्रोफाइल पे आया हूँ तो यहाँ मैं अपनी जो फॉलोइंग लिस्ट है इसमें से किसी एक अपने दोस्त का ना मैं एक वीडियो चेक करता हूँ। तो चल मैं फॉलोइंग लिस्ट को क्लिक करता हूँ। थोड़ा सा सिग्नल इशू है इसलिए थोड़ा सा डिले होगा। और यहाँ ये मेरे जितने भी फ्रेंड्स हैं जिनको मैंने फॉलो किए हुए हैं तो ये उनकी लिस्ट है। तो ये जो सेकंड नंबर पे है कामरान, तो चलो इसकी देख लेते हैं वीडियोस। और कामरान की सबसे पहली जो भी वीडियो होगी हम उस पर ट्राई करेंगे कि क्या उसकी साउंड जो है हम उसको यूज़ कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो चल इसकी पहली वीडियो को मैं क्लिक करता हूं और मैं कोशिश करता हूं कि जो इसका साउंड है इसको मैं यूज़ करूं। तो ये मैं यहाँ क्लिक करता हूं और ये दोस्तों आपको नज़र आ रहा है कि यहाँ पे लिखा है दिस साउंड इज़ नॉट लाइसेंस्ड फॉर कमर्शियल यूज़, और साथ ही भी लिखा है यू कैन यूज़ द फॉलोइंग सिमिलर साउंड्स। अगरचे उन्होंने लिखा है यू कैन यूज़ द फॉलोइंग सिमिलर साउंड्स, लेकिन ये सिमिलर साउंड्स नहीं होते, ये उनकी अपनी तरफ से कोई भी साउंड्स हैं और ऐसी आवाज़ों में, ऐसी लैंग्वेज में कि वो हमें समझ ही नहीं आती कि वो क्या कह रहे हैं। बहरहाल हमने एक इशू को सॉल्व करना है तो हम यहाँ से जाते हैं बैक और मैं अपने प्रोफाइल पे जा रहा हूँ। प्रोफाइल पे आया तो यहाँ जो टॉप राइट साइड पे 3 लाइंस है इसके ऊपर क्लिक किया और यहाँ है सेटिंग एंड प्राइवेसी, तो इसके ऊपर क्लिक किया और यहाँ जो टॉप पे लिखा है ना मैनेज अकाउंट, तो इसके ऊपर क्लिक करते हैं। हाँ, और यहाँ हम आ गए, यहाँ पे आया हुआ है स्विच टू पर्सनलाइज अकाउंट, इसको क्लिक करते हैं और यहाँ ये कह रहे हैं कि स्विच टू पर्सनलाइज अकाउंट, यानी हमसे पूछ रहे इफ यू स्विच योर अकाउंट टाइप यू विल लॉस ऑल बिजनेस अकाउंट फीचर्स, योर अकाउंट विल नो लॉन्गर शो योर बिजनेस वेबसाइट एंड ईमेल, यू विल स्टिल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर एनी वायोलेशन यू रिसीव्ड ऑन योर बिजनेस अकाउंट। कहता है कि अगर बिलफर्जी आपका बिजनेस अकाउंट है तो आप अपने बिजनेस अकाउंट के जितने भी फीचर्स हैं वो आप खो पाएंगे, यानी वो आपके ज़ाया हो जाएंगे और उसके मुतालिक अगर कोई भी वायोलेशंस हुए हैं तो आप अभी भी उसका रिस्पॉन्सिबल होंगे। क्योंकि हमारा बिजनेस अकाउंट है ही नहीं तो हमने उसको क्या करना है, तो स्विच एनीवे हम करते हैं। ये हमने कर दिया स्विच एनीवे। अब हम बैक चलते हैं और उसी कामरान की वीडियो पे जो हम पहले चेक कर रहे थे और उसके लिए हमें लाइसेंस नहीं मिल रहा था, तो अब चेक करते हैं। दोबारा बैक जाता हूं और ये मैं अपने प्रोफाइल पे जा रहा हूं। ये मैं जा रहा हूं फॉलोइंग लिस्ट पे और ये सेकंड नंबर पे है कामरान, इसको मैं क्लिक कर रहा हूं। तो दोस्तों, इसकी हमने पहली वीडियो चेक की थी तो अभी हम दोबारा उसी पहली वीडियो को चेक करते हैं कि आया जो हमने सेटिंग की है उसके हिसाब से हमारी सेटिंग हो गई या नहीं। तो मैं इसको क्लिक करता हूं और यूज़ करता हूं इसका साउंड, तो ये ऑप्शन मैं क्लिक कर रहा हूं और अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ मेरे पास ये ऑप्शन आ गया यूज़ दिस साउंड।
यानी अभी हमारे पास वो ऑप्शन नहीं आ रहा कि दिस साउंड इज नॉट लाइसेंस्ड फॉर कमर्शियल यूज, वो अभी हमारे पास नहीं आ रहा। ठीक है, वो पहले क्यों आ रहा था? क्योंकि हमारी सेटिंग कमर्शियल यूज के लिए हुई थी और अभी हमने उसको स्विच कर दिया, यानी हमने अपनी सेटिंग चेंज कर दी है, इस वजह से हमारी यहाँ सेटिंग हो गई है। अगर आपके पास भी ऐसा कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप इसी तरीके से अपनी सेटिंग कर सकते हैं और आप किसी का भी साउंड यूज कर सकते हैं। दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की वीडियो? अगर आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली सारी अच्छे और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलती रहें। वीडियो देखने का शुक्रिया।